इस वीडियो में आप देखेंगे कि आप आसानी से अपने गमलों में मूली या रेडिश को कैसे लगा सकते हैं। मूली को गमले में लगाना बहुत ही आसान है इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखिए और आपको क्या क्या करना है इससे आप गमलों में अच्छी तंदुरुस्त मूलियाँ होंगी ऑर्गेनिक गार्डनिंग को बढ़ावा देने के लिए आप इस वीडियो को सभी सोशल मीडिया पर जरूर शेयर कीजिएगा मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मूली वाले वीडियो को शुरू से ले अंत तक पूरा देखिए और साथ में मेरी ये भी रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और सब्सक्राइब करने का लिंक नीचे दिया हुआ है यहाँ पर जाइए और इसको क्लिक करिए तो अपने आप सब्सक्राइब हो जाएगा तो चलिए अब शुरू करते हैं कि हम मूली को आसानी से अपने घर की छत के गमलों में कैसे लगा सकते हैं और, और उससे अच्छी सब्जियां कैसे ले सकते हैं मूली या रेडिश लगाने के लिए आप ऐसे पॉट या कंटेनर का चयन कीजिए जिसकी हाइट करीब मिनिमम 10 इंच होना चाहिए और उसमें आप पोटिंग मिक्स तैयार कर लीजिए जैसे मैंने आप देख रहे हैं ये पोटिंग मिक्स तैयार करा हुआ है और इस पोटिंग मिक्स में कंपोस्ट है इसमें कुछ रेत भी है और मिट्टी है तो इसमें तो रेडिश लगाने के लिए आप पोटिंग मिक्स में रेत को जरूर मिलाइए ताकि उससे मूली की जड़ें जब इस मिट्टी या कंटेनर में बढ़ेंगी तो उसमें ऑक्सीजन अच्छा जाएगा तो पोटिंग मिक्स बनाते समय आप उसमें करीब 20 परसेंट रेत भी डालिए पोट या कंटेनर में अच्छी बड़ी मूली प्राप्त करने के लिए आप जब मूलियों को लगाएं तो हर बीज के बीज करीब पाँच इंच का डिफरेंस रखिए पाँच या छः इंच का अंतर रखिए जैसे मैंने आप हॉल कर रखा आप देखिए यहाँ एक है यहाँ है एक यहाँ एक यहाँ ऐसे में कुल मिला के इस पोर्ट में छः रेडिश के बीज को लगा दूंगा ये देखिए आप ये रेडिश के बीज हैं या मूली के बीज हैं ये आपको किसी भी गार्डनिंग स्टोर या ऑनलाइन स्टोर से आसानी से मिल जाएंगे अब मैं इन बीजों को इस पोर्ट में गाड़ देता हूँ तो इस बीज को लगाने के लिए करीब आप दो इंच का हॉल कर लीजिए और उसको फिर मिट्टी से ढक दीजिए कुछ समय बाद ये सभी बीज उगने लगेंगे और अगर कोई बीज ना उगे तो वहां पर उस जगह पर आप एक दूसरा बीज लगा दीजिए तो मैंने इस पोर्ट में अब छह बीज को लगा दिए हैं और अब इस गड्ढों को मैं ढक देता हूँ और बीज लगाने के बाद अब मैं इसमें पानी दे दूंगा, फिर ये करीब एक सप्ताह बाद इसमें से मूलियाँ उगने लगेंगी अगर आप इस पोट में अच्छी मोटी मूलियाँ लगाना चाहते हैं तो इसमें नियमित तौर पर आपको ऑर्गेनिक खाद देना पड़ेगा उसमें आप कंपोस्ट दे सकते हैं और कंपोस्ट की टी भी आप इसमें निरंतर देते रहिए मूली को लगाने के अब दो सप्ताह बाद देखिए इसमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ हो गई है कुछ दिन बाद मूली खाने के लिए तैयार हो जाएगी फिर चाहे तो आप इसके पत्ते भी खा सकते हैं और जो मूली का कंध है उसका भी आप सेवन कर सकते हैं तो लगभग इसमें दस दिन बाद ये तैयार हो जाएगी तो इस गमले में लगी हुई मूली अब पूरी तरीके से तैयार हो गई है और अब आप, आप चाहें तो इसको उखाड़कर इसका आपके खाने में इस्तेमाल कर सकते हैं गमलों में आसानी से मूली लगाने वाला वीडियो आपको कैसा लगा आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अन्य गार्डनिंग करने वाले से इस वीडियो को शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फिर मिलेंगे इसी जगह पर किसी नई जानकारी के साथ तब तक आप अपने घर में गार्डनिंग करते रहिए